जय श्री सीताराम। बनहित कोल के रात किशोरी, रचि बिरंच विषय सुख भोरी। पाहन क्रम जिम कठिन सुभाऊ, तिनहि कलेश न कानन काऊ। वन के लिए तो ब्रह्मा जी ने विषय सुख को न जानने वाली कोल और भीलों की लड़कियों को रचा है, जिनका पत्थर के कीड़े जैसा कठोर स्वभाव है। उन्हें वन में कभी क्लेश नहीं होता। के तापस तिय कानन जोगु, तिन तप हेत तजा सब भोगु। सिय बन बसिह तात केह भांति, चित्र लिखित कपि देख डराती। अथवा तपस्या करने वालों की स्त्री वन में रहने योग्य हैं, जिन्होंने तपस्या के लिए सब भोग तज दिए हैं। हे पुत्र, जो तस्वीर के बंदर को देखकर डर जाती हो, वे सीता वन में किस तरह रह सकेंगी। सूर्य सरिषु भगवन जबन चारी, डावर जोग के हंस कुमारी। अस विचार जस आयुष होई, मैं सिख देहु जान के हो सोई। देश सरोवर के कमल वन में विचरण करने वाली हंसिनी क्या गड़इयों तलइयों में रहने के योग्य है। ऐसा विचार कर जैसी तुम्हारी आज्ञा हो, मैं जानकी वैसी ही शिक्षा दूं। जो सिय भवन रहे कह अम्बा, मोहि कह होई बहुत अवलंबा। सुन रघुवीर मातु प्रिय बानी, सील सनेहु सुधा जनुषानी। माता कहती है, यदि सीता घर में रहे तो मुझको बहुत सहारा हो जाए। श्री रामचंद्र जी ने माता की प्रिय वाणी सुनकर जो मानो सील और स्नेह रूपे अमृत से सनी हुई थी, कहि प्रिय बचन विवेकमय कीन मातु परितोष। लगे प्रबोधन जानकी प्रगट विपिन गुण दोष। सियावल रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। विवेक में प्रिय वचन कहकर माता को संतुष्ट किया। फिर मन के गुण दोष प्रकट करके वे जानकी जी को समझाने लगे। मात समीप कहत सकुचाही, बोले समहु समझ मन माहि। राजकुमार सिखावन सुनहु, आने भांति जिय जन कछु गनहु। माता के सामने सीता से जो कुछ कहने में सकचाते हैं, पर मन में यह समझ कर कि यह समय ऐसा ही है, वे बोले, हे राजकुमारी, मेरी सिखावन सुनो, मन में कुछ दूसरी तरह न समझ लेना। आपने मोर नीक जो चहूँ, बचनु हमारे मान ग्रह रहूँ। आयस मोर सासु शिवकाई, सब विधि भामिनी भवन भलाई। जो अपना और मेरा भला चाहती हो तो मेरा वचन मानकर घर रहो। हे भामिनी, मेरी आज्ञा का पालन होगा, सास की सेवा बन पड़ेगी। घर रहने में सभी प्रकार से भलाई है। एहते अधिक धर्म नहीं दूजा, सादर सासु ससुर पद पूजा। जब जब मात करहु सुधि मोरी, होए प्रेम विकल मति भोरी। आदर पूर्वक सास ससुर के चरणों की पूजा सेवा करने से बढ़कर दूसरा कोई धर्म नहीं है। जब जब माता मुझे याद करेगी और प्रेम से व्याकुल होने के कारण उनकी बुद्धि भोली ही हो जाएगी, वे अपने आप को भूल जाएंगी। तब तब तुम कहे कथा पुरानी, सुंदर समुझाए मृदुबानी। कहूँ सुभाए सपत सत मोही, सुमुख मात हित राखहु तोई। हे सुंदरी, तब तब तुम कोमल वाणी से पुरानी कथाएं कहकर इन्हें समझाना। हे सुमुखी, मुझे सैकड़ों सौगंध है, मैं यह स्वभाव से ही कहता हूँ कि मैं तुम्हें केवल माता के लिए ही घर पर रखता हूँ। गुरु श्रतु संपत धर्म फलु, पायउ बिनहि कलेस। हट बस सब संकट सहे, गालव नहुस नरेश। सियावल रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। मेरी आज्ञा मानकर घर पर रहने से गुरु और वेद के द्वारा सम्मत धर्म के आचरण का फल तुम्हें बिना ही क्लेश के मिल जाता है, किंतु हट के वश होकर गालव मुनि और राजा नहुस आदि सबने संकट ही सहे। मैं पुनि करे प्रणाम पितु माँ बानी, बेग फिरब सुन सुमुख शयानी। दिवस जाति नहीं लागहि बारा, सुंदर सिख बुन सुनहु हमारा। हे सुमुखी, हे सयानी, सुनो, मैं भी पिता के वचनों को सत्य करके शीघ्र ही लौटूंगा। दिन जाते ही देर नहीं लगेगी। हे सुंदरी, हमारी यह सीख सुनो। जो हट करहु प्रेम बश बामा, तो तुम दुख पावउ परिणामा। काननु कठिन भयंकर भारी, घोर धाम हिम बारे बयारी। हे बामा, यदि प्रेम बस हट करोगी तो तुम परिणाम में दुख पाओगी। वन बड़ा कठिन क्लेशदायक और भयानक है।
वहाँ की धूप, जाड़ा, वर्षा और हवा सभी बड़े भयानक हैं। कुश कंटक मग का कर नाना, चलब पया देह बिनु पत्र त्राना। चरण कमल मृदु मंजु तुम्हारे, मार्ग अगम भूमि धर भारे। रास्ते में कुछ कांटे और बहुत से कंकड़ हैं, उन पर बिना जूते के पैदल ही चलना होगा। तुम्हारे चरण कमल कोमल और सुंदर हैं। रास्ते में बड़े बड़े दुर्गम पर्वत हैं। कंदर खोह नई नद नारे, अगम अगाध न जाह निहारे। भाल बाग ब्रक के हरि नाना, करहि नाद सुन धीरज भागा। पर्वतों की गुफाएं, खोह, दर्रे, नदियां, नद और नाले ऐसे अगम्य और गहरे हैं कि उनकी ओर देखा तक नहीं जाता। रीछ, बाघ, भेड़िए, सिंह और हाथी ऐसे भयानक शब्द करते हैं कि उन्हें सुनकर धीरज भाग जाता है। भूमि शयन बल कल बसन, असनु कंद फल मूल। ते के सदा सब दिन मिलहि, सब समय अनुकूल। सियावल रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। जमीन पर सोना, पेड़ों की छाल के वस्त्र पहनना और कंद मूल फल का भोजन करना होगा। और वे भी क्या सदा सब दिन मिलेंगे। सब कुछ अपने अपने समय के अनुकूल ही मिल सकेगा। नर आहार रजनी चर चरही, कपट वेश विद कोटिक करही। लागे अति पहाड़ कर पानी, विपिन बितहे नहीं जाए बखानी। मनुष्यों को खाने वाले निशाचर राक्षस फिरते रहते हैं। वे करोड़ों प्रकार के कपट रूप धारण कर लेते हैं। पहाड़ का पानी बहुत ही लगता है। वन की विपत्ति बखानी नहीं जा सकती। ब्याल कराल बिहग बन घोरा, निश्चर ने कर नारे नर चोरा। डर पहे धीर गया न सुध आए, मृगलोचन तुम भीरु सुभाए। वन में भीषण सर्प, भयानक पक्षी और स्त्री पुरुषों को चुराने वाले राक्षसों के झुंड रहते हैं। वन की भयंकरता अयाद अमान मात्र से धीरज पुरुष भी डर जाते हैं। फिर यह मृगलोचनी, तुम तो स्वभाव से ही डरपोक हो। अंश गवन तुम नहीं बन जोगु, सुने अपजस मोह दे है लोगु। मानस सलेस सुधा प्रतिपाली, जय के लवन पयोध मराली। हे हंस गमनी, तुम वन के योग्य नहीं हो। तुम्हारे वन जाने की बात सुनकर लोग मुझे अपयश देंगे, बुरा कहेंगे। मान सरोवर के अमृत के समान जल से पाली हुई हंसनी कहीं खारे समुद्र में भी जी सकती है। नवरसाल बन निहर शीला, सुह के कोकिल विपिन करीला। रहु भवन अस हृदय बिचारी, चंद बदन दुख कानन भारी। नवीन आम के वन में विहार करने वाला कोयल क्या करील के जंगल में शोभा पाती है। चंद्रमुखी हृदय में ऐसा विचार कर तुम घर पर ही रहो। वन में बड़ा कष्ट है। सहज सुहद गुर स्वाम सिख, जो न करे शिरमान। सो पछताए अघाय और अवश्य होए हितहान। सियावल रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। स्वाभाविक ही हित चाहने वाले गुरु और स्वामी किसी को सिर चढ़ाकर नहीं मानता। वह हृदय में भरपेट पछताता है और उसके हित की हानि अवश्य होती है। सुनि मृदु बचन मनोहर पिय के, लोचन ललित भरे जल सिय के। शीतल सिख दाहक बह कैसे, चकहि शरद चंदनिश जैसे। प्रियतम के कोमल तथा मनोहर वचन सुनकर सीता जी के सुंदर नेत्र जल से भर गए। श्री रामचंद्र जी की यह शीतल सीख उनको कैसी जलाने वाली हुई, जैसे चकवी को शरद ऋतु की चांदनी रात होती है। उतरु न आव विकल वे देही, तजन चहत सुच स्वामी शनि। बरबस रोके बिलोचन पारी, धरि धीरज और अवनी कुमारी। जानकी जी कुछ उत्तर देते नहीं बनता। वे यह सोचकर व्याकुल हो उठी कि मेरे पवित्र और प्रेमी स्वामी मुझे छोड़ जाना चाहते हैं। नेत्रों के जल आंसुओं को जबरदस्ती रोककर वे पृथ्वी की कन्या सीता जी हृदय में धीरज धरकर लागे सास पग कह कर जोरी। क्षम विदेव बड़े अभिनव मोरी, दीन प्राण पति मोह सिख सोई। जेह विधि मोरे परम हित हुई। सास के पैर लगकर हाथ जोड़कर कहने लगी, हे देवी, मेरी इस बड़ी भारी टटाई को क्षमा कीजिए। मुझे प्राणपति ने वही शिक्षा दी है जिससे मेरा परम हित हो। मैं पुण्य समझो दीखे मन बाही, पिय वियोग सम दुख जग नाही। परंतु मैंने मन में समझकर देख लिया कि पति के वियोग के समान जगत में कोई दुख नहीं है।
प्राणनाथ करुणायतन सुंदर सुखद सुजान, तुम बिन रघुकुल कुमुद विद सुरपुर नरक समान। सियावल रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। हे प्राणनाथ, हे दया के धाम, हे सुंदर, हे सुखों को देने वाले, हे सुजान, हे रघुकुल रूपी कुमुद के खिलाने वाले चंद्रमा, आपके बिना स्वर्ग भी मेरे लिए नरक के समान है। मात पिता भगनी प्रिय भाई, प्रिय परिवार सुहद समुदायी, सासु ससुर गुर सजन सहाई, सुत सुंदर सुशील सुखदाई। माता पिता बहन प्यारा भाई प्यारा परिवार, मित्रों का समुदाय, सास ससुर गुरु स्वजन बंधु बांधव सहायक और सुंदर सुशील और सुख देने वाला पुत्र। जहाँ लगे नाथ नेह अरुणाते, पिय बिनुति अहितर नेहुते ताते, तनु धनु धाम धराने पुर राजू, पति विहीन शब शोक समाजू। हे नाथ, जहाँ तक स्नेह और नाथ है, पति के बिना स्त्री को सभी सूर्य से भी बढ़कर तपाने वाले हैं। शरीर धन घर पृथ्वी नगर और राजपति के बिना स्त्री के लिए यह सब शोक का समाज है। भोग भाग शम भूषण भारू, जम जात ना शरस संसारू, प्राणनाथ तुम बिन जग माही, मोह कछु सुखद कतहु कछु नाही। भोग रोग के समान है, गहने भार रूप है और संसार यम यातना नरक की पीड़ा के समान है। हे प्राणनाथ, आपके बिना जगत में मुझे कहीं कुछ भी सुखदाई नहीं है। जिय बिनु देह नदी बिनु बारी, तेसिय नाथ पुरुष बिनु नारी, नाथ सकल सुख साथ तुम्हारे, शरद विमल सिधु बदनु निहारे। जैसे बिना जीव के देह और बिना जल के नदी, वैसे ही हे नाथ बिना पुरुष के स्त्री है। हे नाथ, आपके साथ रहकर आपका शरद पूर्णिमा के निर्मल चंद्रमा के समान मुख देखने से मुझे समस्त सुख प्राप्त होंगे। खग मृग परिजन नगर बन, बल कल विमल दुकूल, नाथ साथ सुरस दन सम, परनल साल सुख मूल। सियावल रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। हे नाथ, आपके साथ पक्षी और पशु ही मेरे कुटुंबी होंगे, वन ही नगर और पक्षों की छाल ही निर्मल वस्त्र होंगे, और पर्णकुटी पत्तों की बनी झोंपड़ी ही स्वर्ग के समान सुखों की मूल होगी। बन देवी बन देव उदारा, करे हंस सास ससुर समसारा, कुश कुशलय साथ रि सुहाई, प्रभु संग मंजु मनोज तुराई। उदार हृदय के वन देवी और देवता ही सास ससुर के समान मेरी सार संभार करेंगे, और कुशा और पत्तों की सुंदर साथरी बिछौना ही प्रभु के साथ कामदेव की मनोहर तोषक के समान होंगे। कंदे मूल फल फूल अमेय आहारू, अवध शोध सत सर सपहारू, छिनु छिनु प्रद पद कमल बिलो की, रहु मुदित दिवस जिम फोकी। कंद मूल और फल ही अमृत के समान आहार होंगे, और वन के पहाड़ ही अयोध्या के सैकड़ों राजमहलों के समान होंगे। क्षण क्षण में प्रभु के चरण कमलों को देखकर मैं ऐसी आनंदित रहूंगी जैसे दिन में चकवी रहती है। बन दुख नाथ कहे बहु तेरे, भय विषाद परिताप घनेरे, प्रभु वियोग लवलेश समाना, सब मिल होहि न कृपा निधाना। हे नाथ, आपने वन के बहुत से दुख और बहुत से भय विषाद और संताप कही, परंतु हे कृपा निधान, वे सब मिलकर भी प्रभु आपके वियोग से होने वाले दुख के लवलेश के समान भी नहीं हो सकते। अस जिय जाने सुजान शिरोमन, ले संग मोहे छाड़े अजन, विनती बहुत करो का स्वामी, करुणामय और अंतर जामी। ऐसा जी में जानकर हे सुजान शिरोमणि, आप मुझे साथ ले लीजिए, यहाँ न छोड़िए। हे स्वामी, मैं अधिक क्या विनती करूं, आप करुणामय हैं और सबके हृदय के अंदर की जानने वाले हैं। राखिए अवध जो अवधि लग रहत न जन अहि प्राण, दीन बंधु सुंदर सुखद शील स्नेह निधान। सियावल रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। हे दीन बंधु, हे सुंदर, हे सुख देने वाले, हे शील और प्रेम के भंडार, यदि अवध 14 वर्ष तक मुझे अयोध्या में रखते हैं तो जान लीजिए कि मेरे प्राण नहीं रहेंगे। बोलो सियावल रामचंद्र की जय।